हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F14 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको ना रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना यहाँ पर अपने मोबाइल फोन का ये जो स्टेटस बार होता है इसमें आपको चेक करना है कि आपका जो मोबाइल फोन का ब्लूटूथ है अगर ये किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड अगर होगा ना तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है यानी कि फ्लाइट मोड होता है, इसे आप अगर आपका ये चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है, ठीक है। और ये भी आपको चेक करना है कि अगर आपका मोबाइल फ़ोन किसी भी मोबाइल फ़ोन जो है साइलेंट मोड पे एक्टिवेट होगा तो इससे भी आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको ये तीनों सेटिंग आपको बंद करके रखनी है, क्योंकि देखिए तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी ना तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको इन सेटिंग्स को बंद रखना है, इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, अदरवाइज फालतू के समय में आपको इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार ना पता नहीं लग पाता है कि मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, इसके लिए आपको फोन का इंटरनेट आपको पहले तो चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसमें आपको जो है सबसे नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट पे आपको टैप करना है, ठीक है। तो आपको जो है ना इस वाले पेज में आपको ये डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। आपको एक काम और करना है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण हमारे फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। और ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर खराब हो सकता है। तो हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते, तब रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे आपको ये फैक्ट्री डेटा रीसेट पे आपको टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन जो रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको मोबाइल फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताया सारे आपको यूज करने, तो इससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीके से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।